बेस्ट बजट माइक फॉर यूट्यूबर्स। तो है गाइस, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ बेस्ट बजट माइक फॉर यूट्यूबर्स, स्पेशली जो कंटेंट क्रिएटर हैं, जो वीडियोस बनाते हैं यूट्यूब के लिए। गाइस, किसी भी वीडियो को वायरल करने के लिए दो चीज मैटर करता है, एक तो वीडियो क्वालिटी और एक ऑडियो क्वालिटी। अगर आप वीडियो बनाते हैं तो आपके लिए माइक बहुत ही जरूरी है। अभी जो मैं बोल रहा हूँ ये विदाउट माइक का बोल रहा हूँ, मतलब इसमें मैं कोई माइक वगैरह यूज नहीं किया हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं माइक को यूज नहीं किया हूँ तो बैकग्राउंड में नॉइस आ रही है, मतलब बाहर की आवाजें आ रही है और सुनने में भी अच्छा नहीं लग रहा है। अगर आप माइक यूज करते हैं तो उसकी वॉइस थोड़ा अलग आता है, और अगर माइक यूज नहीं करते तो इसकी वॉइस क्वालिटी कुछ अलग ही आता है। और अभी जो आप देख रहे हैं ये बोया का M1 माइक के थ्रू बोला जा रहा है, तो आप देख सकते हैं गाइस इसकी वॉइस कितनी अच्छी है। अगर आप वीडियो में माइक यूज करते हैं तो इसकी वॉइस कितनी अच्छी आ रही है। माइक परचेस करने के बारे में सोच रहे हैं या फिर माइक खरीदना चाहते हैं एज ए बिगिनर यूट्यूबर, आपके लिए कौन सा माइक सबसे ज्यादा अफोर्डेबल है, ये सारा डाउट आज आपका इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करना, लास्ट तक देखना, अच्छे से देखना, ध्यान से देखना, क्योंकि मैं आज आपको प्रैक्टिकली एग्जांपल के साथ बताने वाला हूं। और गाइज, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर दें, ताकि फ्यूचर में आपको इसी तरह का हेल्पफुल वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए गाइज, सीधे चलते हैं वीडियो की ओर। गाइज, आज मैं आपको बोया BY M1 माइक के बारे में बताऊंगा। और गाइज, इसे 1000 से भी ज्यादा यूट्यूबर्स अपने यूट्यूब वीडियोस में इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले गाइज, हम बोया बाई M1 माइक का प्राइस चेक कर लेते हैं, क्योंकि कुछ भी खरीदने से पहले हम उसका प्राइस चेक करते हैं। और गाइज, इसका प्राइस अमेजन में 670 रुपए है, ओनली 670 रुपीज। ये है गाइज बोया BY M1 माइक। वैसे सेम टू सेम इसी की तरह एक डुप्लीकेट भी मार्केट में मिलता है, आपको वो वाला नहीं लेना है, वरना आपको ये ना कहना पड़े कि ये तो चूना लगा गया। ओए टिक्की, ओए चूना लगा दिया। तो चलिए सबसे पहले इसका अनबॉक्सिंग करके आपको दिखा देते हैं। और गाइज, इसका मॉडल है BY M1। और गाइज, इसे आप किसी भी डिवाइस में यूज कर सकते हैं, लाइक फोन, लैपटॉप, टैब। यहाँ पर इस माइक का फ्यूचर और स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है। तो चलिए सबसे पहले बॉक्स को ओपन करके देख लेते हैं कि क्या क्या है इसके अंदर। सबसे पहले गाइज, बोया BY M1 माइक का पाउच मिलता है। उसके बाद कुछ डॉक्यूमेंटेशन मिलता है जिसको आप पढ़ करके पता कर सकते हैं कि इसको कैसे यूज किया जाता है। और साथ में एक वारंटी कार्ड भी है। और इस ब्लैक कलर का पाउच में से मेन जो माइक होता है वो मिलता है। अब देखते हैं कि और क्या हमें मिल रही है इस माइक के साथ। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले एक कॉलर क्लिप मिल जाएगी, जिसे आप अपने शर्ट पर लगा सकते हो माइक को सपोर्ट करने के लिए। इसकी क्वालिटी भी बहुत मजबूत लग रही है। और यहाँ पर हमें 1/4 इंच का एक स्टीरियो जैक एडिप्टर मिल जाता है, इसे ऐसे कनेक्ट किया जाता है। और एक विनफॉर्म मिलता है जिससे कि एक्स्ट्रा वॉइस कैप्चर ना हो। उसके बाद एक सेल मिलता है जिसे आपको अपना कैमरा में लगाना है। सबसे पहले हम सेल को माइक में इंस्टॉल कर लेते हैं, जिससे कि माइक को हम कैमरा में यूज कर सकते हैं। बट अगर आप स्मार्टफोन से शूट कर रहे हैं तो इसे आप बिना सेल के भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर एक बटन मिल जाएगा जिससे कि आप इसका मोड चेंज कर सकते हैं। अगर आप इसे कैमरा में यूज कर रहे हैं तो कैमरा मोड में स्विच करें, और अगर आप स्मार्टफोन से शूट कर रहे हैं तो इसे स्मार्टफोन में स्विच करना है। और यहाँ पर ये जो कॉलर क्लिप है, मैं इसे आपको माइक में सेट करके दिखाऊंगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं इस माइक में कितनी लंबी वायर दी गई है। लाइक अगर आप कोई कॉमेडी वीडियो बनाते हैं तो आप रूम के किसी भी कॉर्नर से इजीली वीडियो शूट कर सकते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें।